आज हम बात करने वाले हैं टेलीग्राम कॉल साउंड प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। यानी कि अगर आपके फ़ोन में टेलीग्राम पर कॉल आता है बट यहाँ पर कॉल आने पर कॉल का साउंड यानी कि कॉल की रिंगटोन का साउंड नहीं आता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें आइए जान लेते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए टेलीग्राम एप्लीकेशन को ओपन करिए। टेलीग्राम को ओपन करने के बाद ऊपर लेफ्ट साइड में 3 लाइन पर क्लिक करिए और 3 लाइन पर क्लिक करके आपको मिलेगा सेटिंग्स का ऑप्शन। सेटिंग्स पर क्लिक करिए। सेटिंग्स पर क्लिक करके ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ पर उसके बाद नीचे सेटिंग्स में फर्स्ट ऑप्शन आएगा नोटिफिकेशंस एंड साउंड्स, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके ऐसा इंटरफेस आएगा। फर्स्ट ऑप्शन आएगा नोटिफिकेशंस फॉर चैट्स, सेकंड ऑप्शन आएगा कॉल्स। कॉल्स में आपको मिलेगा वाइब्रेट और उसके नीचे मिलेगा रिंगटोन। अगर आपका रिंगटोन नो साउंड सेलेक्ट है तो रिंगटोन पर क्लिक करिए और क्लिक करके यहाँ पर आप किसी रिंगटोन को सेट करिए। तो जिस रिंगटोन को आप सेट करेंगे आप उस पर क्लिक करिए और क्लिक करके आप सुन सकते हैं। जो रिंगटोन आपको सेट करनी है सेलेक्ट करके ओके पर क्लिक करिए। यहाँ पर रिंगटोन सेट हो चुकी है। अब उसके बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए, नीचे आइए स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन पर क्लिक करिए, मैनेज नोटिफिकेशन पर क्लिक करिए और यहाँ पर उसके बाद नीचे आइए, नीचे आपको मिलेगा टेलीग्राम। तो यहाँ पर टेलीग्राम पर क्लिक करेंगे, नीचे इनकमिंग कॉल्स पर क्लिक करिए। अगर आपका ये वाला ऑप्शन चालू नहीं होगा तो इसे चालू करेंगे यहाँ से और यहाँ पर एक बार चेक करना है। अगर आपके फ़ोन में डीएनडी या फिर साइलेंट मोड ऑन होगा तो इसे बंद कर दीजिए। तो ये सब करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।